अरे डॉगी डॉन भाई, ध्यान से देखो इस गिलास को, कौन से में है केक। अरे मालिक, क्या बात कर रही हो? इसमें है केक, मैं स्मार्ट हूँ ना। देख भाई, देख देख ध्यान से देख। नहीं है इसमें, अच्छे से देख, थोड़ा राइट वाले गिलास में हाथ तो देखो, मेरे पास है इस गिलास में। मालिक कुछ तो गड़बड़ है, आप चीटिंग कर रहे हो शायद। अरे डॉगी भाई, ऐसे नहीं चलेगा, दोनों में से देख कौन सा है। नहीं पकड़ लिया तो दोनों केक दूंगा तेरे को। अरे मालिक, क्यों इतना गलत कर रहे हो मेरे साथ? मैं आवाज उठाऊंगा।